हेलो एवरीवन, क्रिटिकल जोन में आपका मोस्ट वेलकम है। एंड एनटीपीसी सीबीटी 2 यानी सेकंड पेपर का रिज़ल्ट है वो आ चुका है। एंड मैंने मुंबई जोन से अप्लाई किया था और मैं अंडर ग्रेजुएट था, तो यहाँ पर लेवल 2 और लेवल 3 के लिए मैंने सीबीटी 2 को दिया है। और लेवल 2 का रिज़ल्ट है वो आउट हो चुका है एंड लेवल 3 का अभी तक नहीं आया है। सो मैं अब चेक करता हूँ मेरा सिलेक्शन हुआ है, तो ये मेरा रोल नंबर है और यहाँ पर मैं सिलेक्ट हो चुका हूँ। सीबीटी 2 यानी टाइपिंग टेस्ट के लिए मेरा सिलेक्शन हो चुका है। एंड ये मेरा स्कोर कार्ड है लेवल 2 के लिए। एंड 3 का रिज़ल्ट अभी तक नहीं आया है। तो मेरा नाम ऋतिक कुमार है और मैं लेवल 2 के लिए सिलेक्ट हूँ। ये देखिए, ये से नाम आ रहा है यहाँ पर, तो आई एम सिलेक्टेड। एंड मैं आपको बता दूँ कि मैं पर्सनल असिस्टेंट FSSAI के पर्सनल असिस्टेंट से भी मेरा सिलेक्शन हो चुका है। वहाँ पर भी मेरा टाइपिंग टेस्ट है। एंड देखते हैं, टाइपिंग के लिए बहुत कम समय दिया गया है, हो सके तो करेंगे। एंड और कुछ है नहीं, तो थैंक्स टू गॉड एंड थैंक यू वॉचिंग दिस वीडियो।